दिखाने जा रही हूँ, जिसको मैं खेत के किनारे पाई थी। जब मैं वहाँ पर जा रही थी अपने गाँव, तो मुझे एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा मिला। तो मैं इसे बिना देरी किए गई, लेकर आई। फिर उसके बाद मैं इसे पानी में रख दी और ये इसमें खेल रहा था। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी इस वीडियो को जरूर देखिएगा और लास्ट तक मेरे साथ बने रहिएगा और बताइएगा कि आप लोगों को ये कछुए का बच्चा कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। इसी बाल्टी में मैं कछुए को लेकर आई थी। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इसे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छोटा सा प्यारा सा कछुआ। इसको तैरने के लिए पानी कम पड़ रहा है, मैं इसमें और पानी डाल देती हूँ। अब ये अच्छे से तैरेगा। ये देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे, इसलिए मैं इसमें फूल डाल दी हूँ थोड़ा सा।
का ला कर के फूल और डाल दी हूँ। देखिए अब ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
फ्रेंड्स, अब मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।